नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल आयुर्वेदिक उपचार में। कैसे हैं आप सभी? आई थिंक स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं हम सभी बदलते मौसम में कैसे सर्दी, खांसी और फ्लू से बचा जाए, इस बारे में। जी हाँ, मौसम में परिवर्तन होने पर सर्दी, खांसी और फ्लू का संक्रमण होना बहुत आम बात है, लेकिन यह समस्या ठीक होने में काफ़ी वक्त लेती है और कई बार तो आपके द्वारा किए गए सारे जतन इस पर नाकाम साबित होते हैं। तो आइए जानते हैं आज हम सभी कि कैसे आप इससे राहत पा सकेंगे। क्या खाएं? दिन भर खूब पानी पिएं, लेकिन पानी उबला हुआ हो, इस बात का ध्यान रखें। कम से कम 6 से 7 ग्लास लिक्विड डाइट जरूर लेनी चाहिए हर रोज। चाहे आप पानी लें, जूस लें, लेकिन लिक्विड होना चाहिए। लहसुन और मिर्च को भोजन में शामिल करें। लहसुन गर्म होने के साथ ही एंटीबैक्टीरियल होता है और मिर्च में कैप्सेसिन नामक तत्व पाया जाता है जो नेजल और साइनस कंजेक्शन ठीक करने में सहायक होता है, तो इसलिए इसका सेवन आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। इसके अलावा विटामिन सी युक्त फल और सब्जियों का सेवन अधिक से अधिक करें, जैसे कि मशरूम, नींबू और शहद को डाइट में शामिल करें। इसके अलावा आंवला, हरी मिर्च, इन सभी का भी सेवन जरूर करें भरपूर मात्रा में, तभी आप सभी फिट रह सकेंगे। इसके अलावा क्या करना चाहिए? आपको जिंक युक्त भोज्य पदार्थों का भरपूर मात्रा में प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि दही, साबुत अनाज, इन सभी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें। कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए? यानी कि स्थिति कई बार ऐसी आती है कि आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। अगर हरे या पीले रंग का कफ निकलने लग जाए तब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ये स्थिति आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। इसके अलावा सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो भी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। उपाय करने के बावजूद बुखार 2 से 3 दिन से ज़्यादा समय तक रहे तो तुरंत डॉक्टर को दिखाइए। सिर, कान और मसूड़ों में तेज दर्द होने लगे तब भी आप डॉक्टर को दिखाइए। लेकिन सर्दी खांसी से बचना है तो सर्दियों में खास करके बच्चों को भी उड़ा करके रखिए। इसके अलावा गर्म चीज़ों का सेवन, जैसे कि हल्दी वाला दूध पिलाइए रात को सोने से पहले, इससे सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे। मेथी एक बनता था या ड्राई फ्रूट्स का लड्डू बनता है इस मौसम में, यानी कि सर्दियों में, उसका सेवन बच्चों को जरूर कराइए। या फिर तिल का सेवन कराइए, मेथी का सेवन कराइए, मेथी के पराठे खिलाइए। इससे सर्दी जुकाम की समस्या नहीं होगी। सर्दी के मौसम में खान पान को समझना बहुत जरूरी है। इसी से रिलेटेड आज की वीडियो रही, ताकि आप फ्लू, सर्दी, खांसी से बच सकें बदलते मौसम में। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्त।